मैं तुम्हें $10,000 दूंगा अगर तुम इसमें 2 मिनट के अंदर पानी भर दोगे। ओके, टाइमर शुरू हो गया है। शुरू हो गया? हाँ, और उस तरफ एक रेस्टोरेंट है। उसने पानी कहा ना? ये पैसे मेरे बहुत काम आएंगे। आप देख सकते हैं दाव पर पूरे $10,000 लगे हैं। आपके पास पानी है? मुझे नहीं लगता वो ये कर पाएगा। ठीक है, उसके पास करीब 20 सेकंड बचे हैं। कम ऑन। ओ वो रहा, जल्दी करो, जल्दी आ जाओ। ओके, मैं झूठ नहीं बोल रहा था। ये रहे $10,000। पानी के लिए शुक्रिया। इसकी जरूरत थी क्योंकि 20 लैब स्वॉर्म्स का ब्रांड न्यू सीजन आ गया है। इसे ट्यूब में डालो, इसमें पानी भरो, फिर थोड़ा सा शेक करो और साफ होते ही अंदर से एक ब्रांड न्यू टॉय निकलेगा। जहाँ जहाँ टॉयज मिलते हैं वहाँ बैटल फ्यूजन स्वॉर्म्स अवेलेबल हैं। इन रिटेलर्स पर जाकर चेक करिए।